वैद्य जी करनाल की तरफ से आप सबको सुख शांति का आशीर्वाद। आप सदा निरोगी रहें, यही हमारी व हमारे चैनल की कोशिश है। आपके सवाल होते हैं, जब सवाल ज़्यादा तरफ से आने शुरू हो जाते हैं एक ही जैसे, तो उसका हम वीडियो बना देते हैं ताकि सबका फ़ायदा हो सके, सबका भला हो सके। आप हमारे वीडियो को शेयर करते हैं, घंटी का बटन दबाने के लिए कहते हैं, लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, इसके लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं। आपके सहयोग से ही हमारे वीडियो बन रहे हैं। आशा है आपका सहयोग हमेशा मिलता रहेगा। आज का जो आपका सवाल है वो है कि शरीर में दर्द हो, हल्का बुखार महसूस हो, खांसी हो, जुकाम हो, मौसम ही ऐसा चल रहा है, तो इसमें क्या किया जाए? घरेलू क्या चीज़ है जिसका प्रयोग करें? देखिए, जुकाम, खांसी, हल्का बुखार और शरीर में दर्द हो तो काली मिर्च और बतासे, बतासे जो गोल गोल होते हैं, ऊपर से नीचे से प्लेन होते हैं और ऊपर से उठे हुए होते हैं, बतासे। क्या करना है, पानी में मीठा हो जाएगा इसके डालने से। पानी में पतासे डाल लें 2-4 और 10 काली मिर्च डाल लें। अब क्या करना है, उसको उटाना है, खूब उटाएं। जब पानी आधा रह जाए, 100 ग्राम पानी डाल दिया तो 50 ग्राम रह जाए, तो गरम गरम पीने से लाभ होता है। लेकिन पंखे के नीचे नहीं बैठना है, क्योंकि पसीना आता है, पसीना आकर शरीर हल्का हो जाता है। पंखा नहीं चलना चाहिए, हवा नहीं लगनी चाहिए। जुकाम और सर्दी की खांसी हो तो काली मिर्च पीसकर शहद में मिलाकर चाटने से ठीक हो जाता है। प्रयोग कीजिए। मेरे चैनल वैद्य जी करनाल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब कीजिए ताकि सबका भला हो सके, सबका फायदा हो सके। धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए।